या आप इस आवाज की तरफ ध्यान जा रहा है क्या? चिंता मत करिए, किसी भी आवाज के कारण मेरा भाषण कभी भी ना रुकता था, ना रुकता है, ना रुकेगा। अभी बदत है भाई, अभी बदत है। सरकार का काम जनता को रुको जरा, सब्र करो। मैं साफ इस बात को समझता हूं, क्षमा करें, आजान चल रही थी,